हेलो फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी खांसी की दवा के बारे में जानेंगे जिसका प्रयोग खांसी के साथ साथ जुकाम के ठीक करने के लिए किया जाता है और यह दवा बड़ों के साथ साथ बुजुर्गों को भी फ़ायदेमंद दवा है और काफ़ी सुरक्षित दवा है। इस दवा का कंपोजिशन है डेक्स्ट्रोमेथोप्रिन, क्लोरोफेनामिन माल्ट, फिनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड। अब जानते हैं इस सिरप के डिटेल के बारे में। जैसा कि दोस्तों, इस सिरप को कब और किस समय लिया जाए, कितने मात्रा में दिया जाना चाहिए, क्या गर्भवती महिलाओं को इसे दिया जाना चाहिए या क्या बच्चों में दिया जा सकता है और कितनों, इसके बारे में कितना डोजेज लिया जाए, इस सभी के महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में हम जानेंगे। इस वीडियो की पूरा देखने के लिए, संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए आपको इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के मंडल और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल द मेडिसिन बाज़ार में। तो चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। जैसा कि वीडियो के शुरुआत में हमने जान लिया था कि एक सिरप में 3 तरह की अलग अलग दवाइयों मिला हुआ है। इस दवाइयों की स्ट्रेंथ की बात की जाए तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथोप्रिन हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, क्लोरोफेनामिन माल्ट 2 mg और फिनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg प्रति 5 ml में दवाइयों में मिला हुआ है। जब हम 5 ml दवाई पीते हैं तो इतने दवाई हमारे शरीर के अंदर पहुंचती है। इस दवा में डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन एक ऐसी दवा है जो कि कफ सुप्रेंस मेडिसिन है, जो हमारी ब्रेन से आने वाली कफ के सिग्नल को रोकती है। दूसरा है क्लोरोफेनामिन माल्ट, एक ऐसी एंटी हिस्टामिन मेडिसिन है जो कि एलर्जिक सिम्टम्स के कम करने का कार्य करती है। तीसरा है फिनाइलफ्रिन दवा, एक नेजल डिकंजेस्टेड दवा है जो हमारी नाक की नसों को फैलाती है और नेजल ब्लॉकेज को हटाती है। यह दवा मेडिकल स्टोर पर कई अलग अलग नाम से मिलती है, जिसमें पॉपुलर नाम है जैसे कि एलेक्स सिरप, चेरी कॉफ सिरप और अस्थाकैंड डीएक्स सिरप। इस तरह का कई दवाई इस साल्ट से, इस कंपोजिशन से मार्केट में उपलब्ध है। तो आइए हम जानते हैं इस दवा का कैसे प्रयोग किया जाए और किस प्रकार गर्भवती महिलाओं में और शुगर के पेशेंट में किस तरह का दवाई दी जाए। इस दवाइयों में शुगर फ्री भी दवाई है जो डायबिटीज़ वालों के लिए है। तो आइए इसको विस्तार से जानते हैं। तो दोस्तों, यह दवा शुगर फ्री तथा नॉन शुगर फ्री दोनों फॉर्म में अवेलेबल है। आवश्यकता है इस दवा का कब और कितना लिया जाए। इसका मुख्य रूप से कफ एंड कोल्ड, जुकाम तथा खांसी दोनों एक साथ ठीक करने के लिए लिया जाता है। यह दवा सूखी ड्राई कफ, खांसी के कारण चेस्ट में दर्द भी हो जाता है, तो ये दवाई काम करती है। जैसे कि खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाता है, सांस चढ़ने लगती है, छींकें आती है, कई बार आँखों से आंसू निकलने लगता है, तो उस समय ये दवाई बहुत ही अच्छा काम करती है। सांस फूलना, रात को अधिकतर खांसते खांसते सांस चढ़ने लगता है,
तो उस स्थिति में चेरी कॉफ सिरप और एलेक्स सिरप दे सकते हैं और आस्थाकैंड इस फार्मूला का दवा हम दे सकते हैं। अब जानते हैं इसके डोजेज के बारे में, इसको कितना बच्चों में, बड़ों में कैसे दिया जाए, आइए हम जानते हैं। इसका डोजेज है एडल्ट को 10 ml दिन में 2 से 3 बार और बच्चों को 5 से 12 साल के बच्चों को 5 ml सुबह, दोपहर, शाम और बुज़ुर्गों को 5 से 10 ml इस दवा को सामान्यतः देना चाहिए। इस दवा को सामान्यतः 5 दिनों में लगातार लेने से खांसी में काफ़ी आराम मिलता है, राहत मिलती है और पेशेंट आराम महसूस करता है। एक बात ज़्यादा ध्यान देने वाली है, जो कि गर्भवती महिलाओं के लिए बिना डॉक्टर की सलाह से ये दवाएं नहीं देना चाहिए, तो इसका विशेष ध्यान रखा जाए। लेकिन ये डायबिटीज़ पेशेंट को भी दे सकते हैं, जिसको शुगर की बीमारी है उसको भी ये सिरप दे सकते हैं, लेकिन जो शुगर फ्री दवाई है इसका, वही डायबिटीज़ पेशेंट को दें। अब जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, ये दवाई लेने के बाद किसी को चक्कर आता हो, डायरिया हो, पतले दस्त आता हो, पेशाब में कोई दिक्कत आता हो, झपकी आता हो, शरीर में खाज सा हो, बेचैनी महसूस हो, नींद ना आता हो रात को, तो इस दवाई को बंद करके अपने डॉक्टर से मिलें और डॉक्टर के सलाह के मुताबिक इस दवाई को चलाएं। खासकर हल्का सा कोई झपकी सा आए या भारी भारी सा शरीर लगे, ये तो आम बात है, लेकिन ज़्यादा परेशानी महसूस हो तो अपने डॉक्टर से मिल करके इस दवा का प्रयोग करें और स्वस्थ रहें। आप सभी को ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाला वीडियो आप तक जल्दी पहुँचे। बहुत बहुत धन्यवाद।